लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। अलर्ट। जुलाई में ये राज्य होंगे भारी बारिश और बाढ़ की चपेट में। दक्षिण पश्चिम मानसून लगभग पूरे देश में पहुंच चुका है, जिसके चलते पिछले 24 घंटों में उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, असम, गोवा, गुजरात, दिल्ली, मुंबई में कई स्थानों पर भारी बारिश देखने को मिली, जिससे बाढ़ का खतरा इन राज्यों में बढ़ चुका है। मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है कि जुलाई में उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, बिहार और गुजरात में मानसून ज्यादा सक्रिय रहेगा, जिसके चलते राज्यों में भारी से बहुत भारी बारिश हो सकती है। बारिश के चलते राज्यों के तमाम इलाकों में बाढ़ का भी खतरा होगा। बाढ़ से निपटने के लिए राज्य सरकारें पहले ही तैयार हैं। वहीं दक्षिण पूर्व राज्यों मुंबई, गोवा और उसके आसपास इलाकों में मानसून सामान्य से कम हो जाएगा, तो वहीं असम, मेघालय, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और तटीय राज्यों में मध्यम से भारी बारिश देखने को मिलेगी।